नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सविता फनी चुटकुले में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। एक अमीर महिला ने ट्रैफिक सिग्नल पर अपनी कार रोकी और उसे एक भिखारी दिखा। उसने भिखारी को गौर से देखा और बोली, तुम्हारा चेहरा मुझे जाना पहचाना लग रहा है, क्या मैंने तुम्हें पहले कहीं देखा है? भिखारी तत्काल बोला, मेम साहब, हम दोनों फेसबुक पर फ्रेंड हैं। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो। एडमिन साहब सर पर हाथ धरे बैठे थे। पास से गुजर रहे उनके एक मित्र ने पूछा, क्या हुआ भाई, क्यों परेशान बैठे हो? एडमिन ने कहा, 2 टन का एसी खरीदा था, घर जाकर तोला तो 62 किलो का निकला। 2 टन का एसी। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। आशिक का जनाजा जब मासूका की गली से निकला तो देखकर लड़की की माँ बोली, जाता जाता कमीना एक राउंड और लगा गया। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। शांता, तेरा भाई आजकल क्या कर रहा है? बंता, एक दुकान खोली थी पर अब जेल में है। शांता, वो क्यों? बंता, दुकान हथौड़े से खोली थी। ये नहीं कि चोरी की थी। पागल औरत, तुझे अक्ल है? तू क्या बोल रही है? चुप चुप हो जा, 7वीं फेल, चुप। एक शब्द नहीं। एक औरत कोमा में चली गई। पति मुर्दा समझकर जलाने चला। रास्ते में अर्थी खंभे से टकरा गई और औरत को होश आ गया और उसे वापस घर ले आए। 1 साल बाद सच में मर गई। सब लोग राम नाम सत्य बोलते जा रहे थे, लेकिन पति की जुबान पर एक ही बात थी, खंभा बचा के, खंभा बचा के, खंभा बचा के। सरकार ने फरमान जारी किया, चालक पुरुष हो या स्त्री, दुपहिया वाहन चालक को हेलमेट पहनना अनिवार्य। यह खबर सुनकर पत्नी ने वार्डरोब खोला और बोली, हे भगवान, अब इतने सारे मैचिंग के हेलमेट खरीदने पड़ेंगे। पति ने एक्टिवा बेच दी। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? एक नई ऐप आई है, 1 घंटा मोबाइल नहीं छुओ तो मोबाइल से आवाज़ आती है, मालिक जिंदा हो या चल बसे। कैसा लगा मेरा मजाक? अंकल, बेटा क्या करते हो? लड़का, नारी समाज सेवा पर काम कर रहा हूँ। अंकल, सोशल वर्कर हो? लड़का, नहीं अंकल, फेसबुक पर सब लड़कियों की फोटो लाइक करता हूँ। लड़का, आपका नाम क्या है? लड़की, पहन कर बताऊं या दिखा कर? लड़का, क्या मतलब? लड़की, पायल। लड़की, और आपका? लड़का, आप दोगी या मैं देकर बताऊं? लड़की, क्या मतलब? लड़का, पप्पी। वो तो मेडिकल स्टोर पर इन लड़कियों का बस नहीं चलता, वरना सर दर्द की गोली मांगते हुए भी पूछ ले, भैया इसमें कोई और कलर दिखाना। नहीं। बुद्धि का उपयोग करने वाले जापान में 603 किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार वाली ट्रेन के बाद 7G के टेस्टिंग शुरू हो चुकी है और इंडिया में पढ़े लिखे लोग व्हाट्सएप पर 11 लोगों को ओम नमः शिवाय
भेजकर फ्री बैलेंस और चमत्कार की उम्मीद कर रहे हैं। और तो और नहीं तो भेजा तो अप्रिय घटना की चेतावनी और दे देते हैं। टीचर: राजू, तुम किस लिए कॉलेज आते हो? छात्र: विद्या के लिए सर। टीचर: तो आज तुम सो क्यों रहे हो? छात्र: आज विद्या नहीं आई है सर। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। टीचर बच्चों से: कोई ऐसा वाक्य सुनाओ जिसमें हिंदी, उर्दू, पंजाबी और अंग्रेजी का प्रयोग हो। संजू: इसके दी गली बिच नो एंट्रे। टीचर बेहोश। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं?